खांसी किसी भी समय हो सकती है। वैसे तो सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम जैसी कुछ आम बीमारियां होती हैं, जिनके इलाज के लिए हम चिकित्सक के पास जाने से बचते हैं। खांसी किसी भी वजह से हो सकती है। बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाने या पीने से, फिर धूल या अन्य एलर्जी के कारण। सूखी खांसी होने पर ज़्यादा तकलीफ होती है। खांसी से बचाव के लिए घरेलू उपाय। नंबर 1, तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी समाप्त हो जाती है। नंबर 2, त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में फ़ायदा होता है। नंबर 3, हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फ़ायदा मिलता है। नंबर 4, खांसी आने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल कर लीजिए। शाम को सोते वक्त इस दूध को पी लीजिए। ऐसा करने से कुछ दिनों में खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 5, 1 ग्राम सेंधा नमक और 125 ग्राम पानी को मिलाकर गर्म कीजिए। जब उबलते हुए आधा पानी रह जाए तो उसे पी लीजिए। सुबह शाम इस पानी को पीने से कुछ ही दिन में खांसी बंद हो जाएगी। सूखी खांसी कुछ ज़्यादा ही तकलीफ देह होती है। सूखी खांसी में कफ नहीं आता, सिर्फ खांसी आती है जो परेशान करती है। खांसी अगर ज़्यादा दिन तक आए तो उसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी आने पर चिकित्सक से संपर्क अवश्य करना चाहिए। तो ये थे हमारी खांसी को लेकर कुछ घरेलू उपाय। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।